आज मौसम बड़ा, ओ माय गॉड, मेरी पड़ोसन ने ले ली मेरी तरह नई थार। इतनी ज्यादा हार्ड लग रही है, इसके सामने तो मेरी पुरानी लगने लगेगी यार। तुझे क्या लगा तेरे पास ही रहेगी नई थार? देख ले, मैंने भी ले लिया। भाव खाता रहता था कि मेरे पास ही थार है। और ये सब देखकर मुझे अच्छा नहीं लगा, इसलिए मैंने भी निकाली अपनी नई थार और अपने दोस्त के गैराज के लिए चल पड़ा। और वहाँ जाकर एक ऐसी कलर की कोटिंग कराऊंगा जिसे देखने के बाद तुम भी कहोगे आहा। लेकिन उससे पहले अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, क्योंकि बिना बोले तुम करने वाले तो हो नहीं। फाइनली गैराज तो पहुँच चुके हैं और उसने बोला है कि गाड़ी यहाँ पर खड़ी कर दो और 2 घंटे बाद आना। तो 2 घंटे कब के बीत चुके हैं, तो चलो अपनी थार को देखते हैं कि कैसी लग रही होगी। ओ भाई, ये तो RGB की कोटिंग कर दी उसने भाई। भाई थार है कि बवाल है। बस अब मुझे कुछ नहीं बोलना है, बाकी इंस्टाग्राम पे आ जाओ दोनों।